नमस्कार, स्वदेशी उपचार में आपका स्वागत है। दोस्तों, सर्दी का मौसम है। अक्सर बच्चों को या बड़ों को किसको भी सर्दी जुकाम की समस्याएं, गले में खराश की समस्या ये सब हो ही जाती है। ऐसे में हमें क्या करना चाहिए जानते हैं। वैसे लहसुन कच्चा खाना काफी फायदेमंद होता है। सवेरे सवेरे 1-2 लहसुन कच्चे खा डालिए तो इससे आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी। यह एंटीबैक्टीरियल होता है, नसों की झंझनाहट को दूर करता है, कोलेस्ट्रॉल की समस्या में राहत मिलती है, सर्दी खांसी की समस्या नहीं होती है, पाचन क्रिया संबंधित समस्या से राहत मिलेगी, हृदय संबंधित समस्या से भी राहत मिलेगी यदि आप रोजाना सवेरे 2 कच्चे लहसुन खाते हैं, 2 कलियां और पानी पी लेते हैं तो ऐसी चीजों से आपको काफी राहत मिलेगी। इसके अलावा सर्दी खांसी गले की खराश के लिए सबसे बढ़िया यह है कि आप लहसुन को सरसों के तेल में गर्म करें जब तक वह लाल ना हो जाए। लाल हो जाने के बाद उस 5-6 कलियों को आप खा लें। खाने के बाद उसमें 2-3 चम्मच जो तेल बचा है जिसमें आप गरम करेंगे उसको पी जाएं। आपकी सर्दी, गले की समस्या, जो खराश की समस्या होती है वह, उसके अलावा जुकाम, यह सब खत्म हो जाएगा। इसको 3-4 बार प्रयोग करें और इनसे राहत तुरंत मिलेगा। आजकल बीमारी भी बहुत सारी नई नई आई हुई है तो सर्दी खांसी जुकाम वगैरह से बचे रहेंगे तो काफी अच्छा रहेगा। वैसे लहसुन काफी फायदेमंद है, हर घर में मिलता है। इसका उपयोग करें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। हाँ, एक बात और, यदि आप गर्म लहसुन को खाते हैं उसके आधे घंटे तक आप कुछ पानी वगैरह ना पिएं और ना ही कुछ और खाएं। धन्यवाद।